ये भी बहुत अच्छी चीज़ है, आला चीज़ है, मैं तो यही देता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि जैसे जो हमारे तैयारी वाले मुर्गे होते हैं जिनको खुराक वगैरह देते हैं, बादाम वगैरह जैसे, वो फिर ज़हर बात कर जाते हैं। बादामों की वजह से उनकी मलेश वगैरह हो जाती है, तो उसके लिए कौन सी चीज़ देनी अच्छी है, देनी जो मैं चीज़ देता हूँ वो आपको बताता हूँ इंशाल्लाह। आज भाई जो तैयारी वाले मेरे मुर्गे होते हैं ना, हर 10 दिन बाद मैं उनको ये देता हूँ। ये भाई पुदीना है, इतना सा पुदीना, इसको हम सरेकी में तो कोड़ कहते हैं, वैसे जैसे कि कड़वा करते हैं लोग, इसलिए ये एक सब्ज मिर्च, और ये लहसुन है भाई, एक दाना लहसुन का भाई, ये भाई अदरक है। अदरक, ये जो लहसुन का दाना है ना, उससे थोड़ी बहुत छोटी आधी हो भी, वो भी ठीक है। और ये पनीर है, पनीर 3 दाने पनीर के भाई, थूम, सब्ज मिर्च, पुदीना और पनीर, और ये अदरक, ये 4-5 चीज़ें, इनको हम कूट के मुर्गे को हर 10वें दिन देते हैं। ये भाई बन गई है। अब इंशाल्लाह आपको मुर्गे को दे कर दिखाते हैं, खिलाते हैं मुर्गे को। भाई इससे मुर्गा ज़हर बात नहीं करता और मुर्गा सेहतमंद रहता है, इसका हाजमा वगैरह भी बहुत अच्छा रहता है, और इसको किसी किस्म की बीमारियों से भी बहुत दूर रहता है, बीमारी बहुत दूर रहती है इससे। ये भी बहुत अच्छी चीज़ है, आला चीज़ है, मैं तो यही देता हूँ। वो और बड़े बड़े उस्ताद हैं, उनका और तरीका होता है।